स्टूडेंट्स मैंने एक सिक्का लिया है और हम देखते हैं कि अगर मैं इसके ऊपर वाटर के ड्रॉप्स डालूं तो ये सिक्का कितने ड्रॉप बर्दाश्त करेगा। ये फर्स्ट ड्रॉप हो गया, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17। तो स्टूडेंट्स आप देख सकते हो 17 ड्रॉप्स मैंने यहाँ पर डाल दिए हैं, तब भी आपकी लेयर ब्रेक नहीं हुई। अब हम देखते हैं कि जब मैं 18वां ड्रॉप डालूंगा तो क्या होगा। तो स्टूडेंट जैसे ही मैंने 18वां ड्रॉप डाला, लेयर ब्रेक